इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको अरब सागर में गिरने वाली नदियों के नाम याद करने की ट्रिक बताने जा रहा हूँ, क्योंकि आप बार बार भूल जाते हैं कि अरब सागर में गिरने वाली नदियों का क्या नाम है। तो आपके सामने ट्रिक है नसाता। ये ऐसा का ट्रिक है, आपको याद नहीं हो गया होगा। क्या है? नसाता। सबसे पहले इसमें लेंगे न से नर्मदा, फिर लेंगे सा से साबरमती, लास्ट में है ता से ताप्ती। तो आपको ये इंटरेस्टिंग ट्रिक कैसा लगा? आपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।